किसान भाइयों, देखिए एक नई वीडियो आने वाली है हमारे चैनल पे। जो सरजी का फार्म है ना, बहुत बड़ा फार्म है और 500 से 1000 कैपेसिटी का ये फार्म है और बहुत अच्छा फार्म है। और मैं आपको लोकेशन दिखा रहा हूँ, देखिए काफ़ी बड़ा फार्म है और साफ़ सफाई बहुत अच्छी तरीके से की हुई है। और मैं जानवर भी दिखाता हूँ आपको, देखिए जानवर कितने अच्छे तरीके से है और जानवर की जो साफ सफाई बहुत बहुत अच्छी तरीके से की हुई है।